अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने बहुत मज़ेदार सी रेसिपी लेके आई हूँ। क्रिस्पी पोटैटो फ्राइज़ कर्लीज़। आप इसको बहुत आसानी के साथ घर में बना सकते हैं, बच्चों के लिए भी बना सकते हैं। अगर घर में मेहमान आ जाए, मेहमानों को भी आप आसानी से 5 से 10 मिनट में जल्दी से तैयार होने वाली और बहुत इजी रेसिपी है। आप जल्दी से बना के आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं, मेहमानों को भी दे सकते हैं, आप खुद भी खा सकते हैं। बच्चे जो हैं, बच्चे भी इसको बहुत शौक़ से खाएंगे। अगर आप बड़ों को देंगे तो बड़े भी बहुत शौक़ से खाएंगे। आप एक दफ़ा मेरी इस रेसिपी को लाजमी तौर पर ट्राई करना। यहाँ पे मैंने आधा किलो जो आलू हैं इनको लिए। आलूओं को पहले मैंने अच्छी तरह से उनके छिलके उतार के इनको वॉश आउट कर लिया था। मैंने अच्छी तरह से इनको धो लिया था। इनको धोने के बाद अब मैं एक कटर की मदद से इनको काट रही हूँ। इस बात का आपने लाजमी तौर पर ध्यान रखना है, जो हमारी चिप्स हैं वो ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। जितना हो सके इसको बारीक बनाना है। अगर थोड़ी बारीक होगी तो जो हमारी ये पोटैटो फ्राइज़ हैं ये बहुत अच्छी बनेगी और बहुत क्रिस्पी फ्राइज़ होंगी। इस बात का आपने लाजमी तौर पर ध्यान रखना है। यहाँ पे मैंने इनको चिप्स को काट लिया है और पानी जो है मैंने एक जग पानी डाल के उनको बॉयल कर लिया है। इनको उबाइल करके पानी को जब बॉयल आ जाएगा फिर इसमें मैं पोटैटो शामिल कर दिए हैं। अब हमने पोटैटो को इसमें 3 से 4 मिनट के लिए हमने इसको पकाना है। जब इसका सफ़ेद ये जो आलू है इनका सिर्फ थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा। ये देखें सफ़ेद होना शुरू हो गए हैं, येलो कलर इनका फिनिश हो जाएगा, तब हम इसको निकाल लेंगे। आपने ज़्यादा देर के लिए नहीं रखने, आपने सिर्फ 3 से 4 मिनट के लिए हमने इसको उबाइल करना है। उबाइल करने के बाद मैं इनको पेपर के ऊपर फैला देती हूँ ताकि ये जो हमारे पोटैटोज़ हैं अच्छी तरह से खुश्क हो जाएं। आप इनको धूप में भी डाल सकते हैं। अगर धूप में डालेंगे तो ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाएंगे। मैं धूप के बगैर आप इनको ड्राई के ज़रिए भी जल्दी ड्राई कर सकते हैं। बस इनको हमने ड्राई करना है। जब हमारे ये आलू ड्राई हो जाएंगे फिर हम इसको अच्छी तरह से जो है डीप ऑयल में फ्राई कर लेंगे। इस बात का आपने लाजमी तौर पर ध्यान रखना है, हमारे जो पोटैटोज़ हैं वो अच्छी तरह से ड्राई हो जाएं। मैं इनको बॉयल करके 3 से 4 मिनट के लिए मैं इनको हवा के नीचे ड्राई करूँगी। मैं सारे जो पोटैटोज़ हैं ये देखें सबको अलग अलग हिस्सों में मैंने एक दूसरे के ऊपर नहीं रखा कि हर जो एक अलग अलग इसका पीस है लेज़ का पोटैटो फ्राइज़, इसका एक एक आलू जो है वो अच्छी तरह से ड्राई हो जाए। इस बात का आपने लाजमी तौर पर ध्यान रखना है। मैंने यहाँ पे सब जो आलू हैं उनको अच्छी तरह से फैला दिया। अब मैं इसको ड्राई की मदद से ड्राई कर लूँगी। और ये देखें यहाँ पे जो हमारे पोटैटोज़ हैं बिल्कुल ये देखें ड्राई हो चुके हैं बहुत अच्छी तरह से। यहाँ पे मैंने एक पैन में घी डाल लिया है। आप मुनासिब मिकदार में घी या ऑयल यूज़ कर सकते हैं। जब एक दो हम पीस इसके अंदर डाल के तो चेक कर लेंगे जो हमारा घी है वो अच्छी तरह से गर्म हो चुके हैं, तो फिर हम इसमें डालेंगे। जब तक हमारा घी गर्म नहीं होगा इसमें हम आलू की जो चिप्स हैं कट की करके जो हमने ड्राई करके रखी हुई है वो इसमें नहीं डालेंगे जब तक कि अच्छी तरह से घी हमारा गर्म ना हो जाएगा। इस बात का आपने लाजमी तौर पर ध्यान रखना है। अदरवाइज़ अगर आप ठंडे घी में शामिल कर देंगे तो जो हमारी ये क्रिस्पी फ्राई पोटैटोज़ हैं वो क्रिस्पी फ्राई नहीं बनेंगे। इसलिए आपने जब इनको कटर की मदद से काटने, इस बात का भी आपने ध्यान रखना है कि जो हमारी क्रिस्पी फ्राई पोटैटोज़ हैं वो ज़्यादा मोटी ना हो।
अगर ब्रेक होगी तो फिर ये इनका जो क्रिस्पीपन है बहुत अच्छा जायका और बहुत मज़ेदार से हमारी लेस तैयार होगी। इस बात का आपने लाजमी तौर पर ध्यान रखना है। अब मैं इसको इतना फ्राई करूँगी, मीडियम आंच पे हमने मीडियम से भी कम हमने आंच पे इसको ना फ्राई कर लेना है। इस बात का आपने ध्यान रखना है कि आपने बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसको नहीं करना। अगर बहुत हाई फ्लेम पे करेंगे तो जो हमारी लेज़ हैं वो जल जाएगी, बहुत ज़्यादा जल जाएगी और वो क्रिस्पी फ्राई नहीं होगी। और यहाँ पे जो हमारी मज़ेदार सी पोटैटो फ्राइज़ हैं वो तैयार हो चुकी हैं। यहाँ पे मेरे पास कुछ मज़ीद चिप्स पड़ी हुई थी, वो भी मैं इसमें शामिल कर दी। आप सब अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह।